एक बार की बात है, एक कौवा और एक कबूतर एक पेड़ पर रहते थे। एक दिन तेज बारिश आई। कबूतर ने अपने घोंसले में बचाव कर लिया, पर बेचारा कौवा भीग गया। कबूतर ने उसे अपने घोंसले में जगह दी। अगले दिन धूप निकली। कौवा ने कहा, मैं तो अकेला ही ठीक था। कबूतर बोला, मदद करना हमेशा याद रखना चाहिए। सीख, हमेशा दूसरों की मदद करो।